This is one of the finest refined bike in its segment that I've ever driven. इससे थोड़ा ज़्यादा रिफाइंड है V2, जो मेरी वाली है V2 इससे ज़्यादा रिफाइंड है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ पावर इसमें थोड़ा सा पावर, डेफिनेटली पावर बढ़ाने के लिए आप रिफाइंड करेंगे तो braking is just mind blowing awesome. Braking is like because of क्या बोलते हैं ABS, because of the ABS इसकी जो braking है थोड़ी improve हो चुकी है. The main reason is because इसमें आप excess braking करते हैं तो आपका जो स्लिप नहीं होती है, टायर स्लिप नहीं होती है, तो इससे आपकी ब्रेकिंग परफॉर्मेंस थोड़ी बढ़ जाती है. आपको पढ़ाई होंगे म्यू काइनेटिक इज़ लेस देन म्यू स्टैटिक, तो इस रीज़न से. और बाकी ये बाइक तो यार फील एंड लुक में तो ज़बरदस्त है ही है. इसकी आवाज़ बड़ी प्यारी है यार, थोड़ी सी मेटल टाइप की है. This is one of the finest refined bike. Oh, look at it. Obviously this is fake. ये तो बंद है, फेक है. वैसे ज़रूरत है ही नहीं, तब इसकी ज़रूरत होती है जब बहुत ज़्यादा हवा लेने की ज़रूरत होती है. इट नीड टू बीट. इसका 150 cc यार बहुत है, ज़्यादा हीटिंग कूलिंग की ज़रूरत नहीं है. यहाँ पे ऑयल लीक हो रहा है, मे बी द सील इज़ ब्रोकन एंड द इंजन एंड द ABS इज जस्ट माइंड ब्लोइंगली ऑसम. इसका बस ये पार्ट है यार, ये टूट जाता है अक्सर. तो बढ़िया, इसका टायर तो सही है. द थिंग इज़ कि इसका टायर है 140 एंड दैट इज़ द थिंग दैट आई लाइक अबाउट दिस. इवन आई एम गोना पुट न्यू टायर इन माई R15 V2 and the front is 100. This is what I'm gonna do in my bike, 100 and 140 in my bike, and I believe it would fit in my bike as well because the rim is same, most likely it is same. And this brakes, yeah, this is what I'm fan about. Like you get bigger brakes and that is the thing. बाकी लाइट तो है इसकी LED, चला के दिखाते हैं. So this is it. Okay, not as bright as mine, I would say. Not bright actually. It's very bright, but it's still usable. So बहुत अच्छी बात है. और बाकी इसका ये है, ये the thickness it is like some dot बहुत अच्छा है. और बाकी strength काफ़ी अच्छी है. And this is bubble, not bubble visor, it's just wrap. And let me show you it. This is the most awesome bike. सबसे बड़ी चीज़ जो हमारे लिए है, हम ये छोटी बाइक तो डेफिनेटली लेते हैं पावर के लिए, डेफिनेटली पावर तो लेते ही, पावर तो है ही इसमें. तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ हम इंडियन लोगों के लिए है पेट्रोल. आई मीन एवरेज. पेट्रोल प्राइस यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा है, तो एवरेज हमारे लिए काफ़ी मैटर करता है. तो उस हिसाब से इसका एवरेज बहुत अच्छा है. क्या बोलते हो भाई, लेना है, चलाना है? उड़ जाएगी सीधे, साइकिल पर से इस पर आओगे सीधे उड़ जाएगी. कितनी भागती है पता है? टॉप स्पीड कितनी होगी? टॉप स्पीड कितनी होगी इसकी? इसकी टॉप स्पीड 150. चलाऊँ कि दिखाऊँ? ये क्या लगा इस पे? ये है GoPro, इससे रिकॉर्ड करते हैं, इसको वीडियो से रिकॉर्ड कर रहे हैं. सो आई विल गिव यू सम सॉर्ट ऑफ हिंट कि कैसी चलती है. प्राइवेट रोड पे ही चलाएंगे, पब्लिक रोड पे पब्लिक पंगा करती है. सो हियर वी गो. I mean the power up to 7000 RPM is like mind blowing. Like V2 के हिसाब से तो सिर्फ 2 हॉर्स पावर बढ़ा है, लेकिन जब चलाने में जो परफॉर्मेंस मिलती है हमें, भाई साहब, ब्रेकिंग और ये सब, आई विल डेफिनेटली अपग्रेड. लेकिन अगर मुझे V2 से 150 cc की बाइक ही अगर आपको लेना है, 220 लेना है, तो आई विल डेफिनेटली रिकमेंड इट, गो एड एंड बाय इट. अगर आपके बजट इतना है, इसको ले सकते हैं, तो डेफिनेटली गो फॉर इट. देयर इज़ लाइक नो सेकंड थॉट. आपको सेकंड थॉट बिल्कुल देने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको डायरेक्टली खरीद सकते हैं, नो इशू एट ऑल. बट इसको परफेक्टली आप चलाएंगे तो आई वुड से दिस इज़ वन ऑफ द फाइनेस्ट बाइक इन द वर्ल्ड. आई वुड से मोस्ट रिफाइंड वन. एंड दिस इज़ अल्लामा इकबाल, जहाँ मैं था पढ़ रहा था, अल्लामा इकबाल हॉल बोर्डिंग. एंड सर सैयद सैयद हामिद सिंह सेकेंडरी. So here we go.
भाई साहब ब्रेकिंग के मामले में एंड परफॉर्मेंस के मामले में भाई इसका कोई तोड़ नहीं है। मतलब इस सेगमेंट में इससे ज़्यादा पावर, इससे ज़्यादा रिफाइनमेंट कहीं नहीं मिलेगा आपको, इससे ज़्यादा रिफाइनमेंट कहीं नहीं मिलेगा इन टर्म्स ऑफ यू नो कि जैसे पावर के हिसाब से। आई एम टॉकिंग अबाउट पावर, लाइक आप बुलेट ले लें, इसने जो ओनर हैं उन्होंने इसकी वो चेंज करवाई है हॉर्न, दैट्स ऑसम। ये हॉर्न मुझे काफ़ी अच्छी लगी वैसे। ओके सो आप यहाँ से लेके चलेंगे। Machine, a mind-blowing machine. It just run like anything. I mean, it's like saying, हाँ मुझे दौड़ाओ यार, मुझे और दौड़ाओ, revs me more. That's what it's saying continuously to me. Definitely यार, क्या बताऊँ मैं, I have no words to describe how amazing this bike literally is. बस एक राउंड और लूँगा, उस पर चलते हैं। मतलब तुम कहो मैं वो लगाया RC200 चलाया हूँ, बट यार RC200 बहुत सही बाइक है, लेकिन उसमें रिफाइनमेंट का बहुत ज़्यादा इशू है। RC200 इज़ लाइक इतने ज़्यादा RPM पे यार, ये मतलब तुम्हारा हाथ मतलब ख़राब हो जाएंगे, थक जाएंगे। इतनी ज़्यादा वाइब्रेशन है 200 में, स्पेशली ऑन दिस यू नो हैंडल बार्स। बट दिस थिंग तुम इसको कितना भी रेप कर लो, इट नेवर सेज कि आई वांट टू स्टॉप, इट नेवर सेज कि मुझे रोक दो। लाइक यू कैन जस्ट रेव इट ऑल द टाइम थ्रू आउट योर यू नो एंटायर जर्नी। द ब्रेक्स आर लाइक, क्या बताऊँ मैं यार, आई एम जस्ट फैन ऑफ दिस। आई मीन R15 का मतलब और भी बहुत सारी बाइक्स हैं, लेकिन मुझे ये पसंद है तो ये लूँगा। और एक्चुअली मुझे R3 लेना है, तो डेफिनेटली गोइंग फॉर R3। यार न्यू वाली इंडिया में आ जाए तो मज़ा आ जाएगी। चलो यहीं से वापस चलते हैं। हल्की सी रिफाइनमेंट इशू है, मतलब बहुत मायने, मतलब वो अगर तुम वो देखोगे V2 और V3 में यू नो फ़र्क नहीं पड़ेगा तुमको, लेकिन अगर तुम बहुत ज़्यादा हाई RPM पे लगातार चला रहे हो तो तुम्हें हल्का सा फील आएगा कि इसमें हल्का सा वाइब्रेशन है। अदरवाइज दिस इज़ द मोस्ट रिफाइंड बाइक इन इट्स होल सेगमेंट। आई एम कंटिन्यूसली, लोग बोलते हैं ना पल्सर ले लो, पल्सर ले लो, और भी बहुत सारी बाइक्स हैं एक जिसमें तुमको मिल जाता है और क्या बोलते हैं, अच्छा इतना ही पावर मिलता है, लाइक पल्सर है। लेकिन भाई साहब इसकी प्राइस जो है, इसीलिए ये सही ऑन रोड में मिल जाती है 1,80,000 1,70,000। तो मेन रीज़न यही है, इसकी रिफाइनमेंट की वजह से यहाँ मतलब ऐसे थोड़ी मतलब फेमस है। सो नाउ आई थिंक आई हैव टू रीजन द बाइक। ड्राइव्स लाइक एनीथिंग, इट जस्ट ड्राइव्स लाइक एनीथिंग यार। ओके तो अब चलते हैं हम अपनी बाइक लेने वापस, और फिर आपको फ्यूचर में दिखाएंगे। चला रहे हैं रॉयल एनफील्ड, अब चलाएंगे रॉयल एनफील्ड। ओ भाई साहब, बाइक लेनी हो तो ये वाली लेनी हो भाई साहब, दिस इज जस्ट माइंड ब्लोइंग। सो थैंक यू ना। Flipped it in a double.